देखो अब मैं क्या करता हूँ। अबे यार यहाँ कहाँ आ गया तू? बॉलिंग कर। अबे तू पागल है क्या? हर टाइम खस्ता जा रहा, घर से दवाई खा के आता। ढंग से बोल करा। ये कैसे हो गया? आउट है, आउट है। अबे मैं ना खेल रहा, खस्सी के दम पे चीटिंग कर रहा हो तो। बेटे खेलना तो पड़ेगा, तुमने तो बल्लेबाजी कर ली, अब वो भी तो करेगा। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। रहा नहीं जाता।